हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। आई होप आप सब बहुत अच्छे होंगे। आइए आज बनाते हैं हम लोग ठंडी में खाने वाले बहुत ही असरदार अदरक गुड़ की रेसिपी। इसके लिए सबसे पहले हम अदरक को लेते हैं और उसका छिलका हटाकर उसे अच्छी तरह से साफ़ कर लेते हैं, धुल लेते हैं। धुलने के बाद उसको कद्दूकस पे कस लेते हैं। देखिए ऐसे अच्छी तरह से सारे अदरक को कद्दूकस पे कस लेंगे। देखिए हमारा अदरक सारा घिस गया है। अब हम जिस पे बनाना है गैस या इंडक्शन उसे ऑन कर लेंगे और उस पर कढ़ाई रख देंगे गरम होने के लिए। और जब कढ़ाई गरम हो जाए तो उसमें घी डाल देते हैं। इसमें घी थोड़ा ज़्यादा ही डालते हैं जिससे अदरक अच्छी तरह से पक जाए। देखिए मैंने घी डाल दिया। मेरा घी धीरे धीरे मेल्ट भी होने लगा। जब घी अच्छी तरह से पिघल जाए और गरम हो जाए तो इसमें अदरक को डाल देते हैं। मैंने अपना सारा अदरक डाल दिया है। डालने के बाद उसे अच्छे से चला देते हैं। चलाकर पकने के लिए छोड़ देते हैं। देखिए धीरे धीरे अदरक पकने लगा है और इसका कलर भी धीरे धीरे चेंज होने लगा है। इसे अदरक को अच्छी तरह से 5 मिनट तक घी में पका लेंगे। जब हमारा अदरक अच्छी तरह से पक जाए तो उसमें गुड़ डाल देते हैं। गुड़ घी और अदरक के भाप से ही पकेगा, उसमें पानी नहीं पड़ेगा। अब धीरे धीरे इसको ढक देते हैं ताकि अदरक और गुड़ अच्छे से मेल्ट हो जाए। देखिए धीरे धीरे अदरक और गुड़ पकने लगा है। गुड़ होने लगा है। इसे गुड़ को पकने में कम से कम 10 मिनट लगेगा। देखिए पककर इसका धीरे धीरे कलर चेंज होने लगा है। जब पक जाएगा तो इसका कलर अच्छी तरह से चेंज हो जाएगा। ऐसे करके अदरक और गुड़ को हम पका लेंगे। धीरे धीरे देखिए मेरा अदरक और गुड़ जो ठंडी में बहुत ही असरदार होता है। इसे खाने से सर्दी जुकाम ठंडी नहीं लगेगा आपको और कोई दिक्कत भी नहीं होगा। ठंडी में इसे ज़रूर बड़े बूढ़े सबको ज़रूर ही ठंडी में इसे खाना चाहिए। खाने में भी बहुत टेस्टी लगता है।
और देखिए मेरा ये पककर धीरे धीरे